बर्ड। ये खंजन बर्ड है, खंजन। इस चिड़िया का जिक्र रामायण में भी हुआ है। रामचंद्र जी की प्रिय चिड़िया। ये स्नान कर रही है महारानी। वाह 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 वाह, अद्भुत। आनंद लीजिए फ्रेंड्स। ये देखिए कितना आनंद है। एक ये चिड़िया आई। ये देखिए अपने पंखों को संवार रही है अब धूप में बैठ के। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू।